वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आप लोगों के लिए बनाने जा रही हूँ जर्दा जिसे मीठा चावल भी बोलते हैं। इसको मैंने बॉयल करने के लिए तेज़ फ्लेम पे चढ़ा दिया था। अब हम इसमें कलर डालेंगे। इसका ऑरेंज कलर है, ये आपको मार्केट में आसानी से अवेलेबल मिलेगा। अब इसको हम थोड़ा देर पकने के लिए छोड़ देंगे। गाइस, ये हमारा राइस आधा पक चुका है। अब हम इसको छान लेंगे, पानी को फेंक देंगे। गाइस, अब हम गैस ऑन करेंगे। इसमें हम देसी घी डालेंगे। उसके बाद इसमें हम 2 छोटी इलायची और 2 लौंग डालेंगे। उसको थोड़ा सा भून लेंगे। ये लौंग हमारी होगी। अब हम इसमें आप चाहे तो कोई ज़्यादा ले सकते हो, जितना आपको मीठा खाना पसंद है। अब हम इसको थोड़ी देर के लिए ढक देंगे। गैस का फ्लेम स्लो कर देंगे। इसको हम 2 मिनट के लिए छोड़ देंगे। गाइस, हमारा राइस रेडी है जर्दा। अब हम इसमें ड्राई फ्रूट्स डालेंगे जो हमने इधर कट करके रखे हैं। अब हम इन सबको इसमें डालेंगे, मिक्स कर देंगे। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। हमने इसे छोड़ दिया था 2 मिनट के लिए। अब हम इसे देखते हैं कि हो गया कि नहीं। वाओ, लुकिंग सो यम्मी। अब हम इसका गैस ऑफ करेंगे और इसको गर्मा गर्म सर्व करेंगे। सी गाइस, इसको ट्राई कीजिए आप लोग अपने घरों में। लुक एट दिस।